खांसी से राहत के लिए नेचुरल रेमेडी। नमस्ते, मैं डॉक्टर पूजा नायर, कंसल्टेंट फिजिशियन, मुंबई। शहद गले को आराम देता है। अदरक की चाय जलन को कम करती है। नमक पानी से गरारे गले के दर्द को राहत देते हैं। भाप लेना रेस्पिरेटरी ट्यूब्स को साफ करता है। शहद आराम देता है, अदरक शांत करता है, नमक पानी राहत देता है, भाप साफ करती है। पानी पीते रहें। अधिक जानकारी के लिए www.mymedisage.com पर जाएं।